नमस्कार साथियों, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही शानदार रेसिपी शेयर करने जा रहा हूँ। मैं गांव गया था पिछले टाइम। मैंने अपने बच्चों के लिए कुछ खांसी का दवाई बनाया। उस दवाई को बनाने के लिए सबसे पहले मुझे अदरक लेना है हाफ़ के जी, कच्ची हल्दी लेना है हाफ़ के जी और 1 केजी आंवला। इसको अच्छे तरीके से आग में थोड़ा सा भूनना है। थोड़ा सा उसका छिलका आसानी तरीके से उतरने के लिए उसको थोड़ा सा सेकना है आग में। इसका छिलका जब उतर जाए तो इसको अच्छे तरीके से पिल करना है, मतलब छिलका उतारना है। छिलका उतारने के बाद इसे अच्छे तरीके से साफ़ करना है। इसको अच्छे तरीके से साफ़ करने के बाद इसको बारीक सा कट कर देना है। बारीक कट करने के बाद इसे हम लोग अब पेस्ट बनाएंगे। अब हम इसे मिक्सी में पेस्ट करने के बाद इसे एक कढ़ाई में डालेंगे। कढ़ाई में हम ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे, हम ऐसे ही डायरेक्ट डाल देंगे और इसको हल्की फ्लेम में से पकाएंगे। जब पकाने टाइम इसके अंदर हम लोग गुड़ जैगरी ऐड करेंगे। करीब 1 केजी के करीब जैगरी, 1 से 1.5 केजी के बीच में हम लोग जैगरी यूज करेंगे इसके अंदर और इसको अच्छे तरीके से पकने देंगे। और जब तक इसके अंदर गाढ़ापन ना आ जाता हो, मतलब जैसे च्यवनप्राश होता है उस तरह से ये गाढ़ा ना हो जाए, तब तक इसे पकाना है। और रोज़ सुबह शाम 1 चम्मच खाएँ। जिसका खांसी है वो भी खाएँ, जिसको खांसी नहीं है वो भी खाएँ। 100% खांसी सही हो जाएगा।